हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आप सभी का दोस्त दी भट्ट और फिटनेस गुरुजी में एक बार आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और मैं आज आप लोगों को 3 आसन बताने वाला हूं और इन 3 आसनों को आपको कैसे करना है तो उसी के बारे में मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो ये 3 आसन है, सबसे पहला है आपका जो आपने बचपन में जैसे जो सरस्वती मंदिर या विद्या मंदिर से पढ़े हैं, तो अनुलोम विलोम आप लोगों ने किया होगा। काफ़ी सारे बच्चे जो आपने बचपन में होते हैं, चाइल्डहुड में, उस टाइम पे आपने किया होगा अनुलोम विलोम। दूसरा आपका कपालभाति और तीसरा मैं आपको करके दिखाऊंगा उत्तान पादासन। तो कैसे आपको करना है, तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। और सबसे पहले जो हमारा है अनुलोम विलोम, तो अनुलोम विलोम का प्रोसेस क्या है, आपको नासिका पे अपना अंगूठा रखना है और अंगूठा रख के श्वास को अंदर खींचना है अपने लेफ्ट नासिका के। देन राइट हैंड को क्लोज कर देंगे आप अपने लेफ्ट नासिका को और साइड से छोड़ेंगे। सेम प्रोसेस। अब क्या करेंगे, आप अपने राइट हैंड से श्वास को ऊपर लेंगे और लेफ्ट साइड से श्वास को छोड़ देंगे। इसी स्टेप को मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूँ। जितना ज़्यादा हो आप उतना अंदर सांस को लीजिए और फिर बाहर छोड़िए। तो उससे आपका क्या है, जो फेफड़े वगैरह हैं, जो लंग्स हैं, वो भी आपके अच्छे ढंग से उसका ब्रीथिंग आपका होगा। और सांस में जिनको दिक्कत आती है, तो दिक्कत वगैरह इसकी ये प्रॉब्लम भी आपकी शॉर्ट आउट होती है। तो अगला करते हैं कपाल भारती। कपाल भारती में क्या है, आप इस तरह से पालकी मार के बैठ जाएंगे और अपने दोनों जो हाथ हैं उनको अपने नी के ऊपर से रखते हुए इस तरह से रखेंगे और जो आपका जो पेट का पोर्शन है, सांस को अंदर बाहर छोड़ेंगे। जितना आप एक बारी में कर सकते हैं, बीच में बिना अनस्टॉपेबल आपको ये करना है। जितना आप कर सकते हैं उतना मैक्सिमम कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा, धीरे धीरे बढ़ाइएगा अपनी काउंट। इस तरह से आपको करना है। वीडियो लंबी ना हो जाए इसलिए मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूँ। अगला हमारा जो आसन है वो है उत्तान पादासन। तो उत्तान पादासन के लिए आपको क्या करना है, इस तरह से आपको पहले सीधा लेट जाना है और इसके बाद आप क्या करेंगे, अपने ये जो है इसको आप उठा लेंगे और हिप्स के बल आपको रहना है, ठीक है। और अपने हाथों को इस तरह से आप लेके जाएंगे और फिर हिप्स के बल आपको रहना है। आप देखिए दोनों साइड से आपका सेम एंगल होना चाहिए। जितना हो आप मैक्सिमम कर सकते हैं। स्टार्टिंग में आप 20 सेकंड या 30 सेकंड से स्टार्ट कीजिएगा। इस तरह से आपकी जो पेट की चर्बी है इसको ये मेल्ट कर देगा, आप अगर डेली रूटीन में से करेंगे तो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी और अच्छा लगा होगा। इस तरह से मैं आपको कई आसन धीरे धीरे करके लेके आते रहूँगा। अभी तक के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा और ऐसे ही कई वीडियोज़ मैं आप लोगों के लिए लेकर आते रहूँगा। तो आई होप आपको पसंद आएगा। बाय, सी यू सून। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।